वो देखो, आसमान से कोई चीज हमारे इलाके में गिर रही है। ये तो रॉकेट की रफ्तार से नीचे आ रही है। ये चीज क्या है? ये तो बहुत ही विशाल और अजीब अंडा है। सबको खा जाऊंगा। बाप रे, सब भागो। हल्क, तू अभी भी लूडो खेल रहा है और हमारे इलाके में एक बड़े अजीब अंडे के डर से सब लोग भाग रहे हैं। क्या फिर से मेरे इलाके में मुसीबत? मैं अभी आ रहा हूँ। जादुई अंडे, सीधे सीधे बता दे तू असल में कौन है और कहां से आया है। वेनम दोस्त, तू यहाँ? दोस्त, मैं भी आ गया हूं तेरे YouTube चैनल पर। तुम सब सब्सक्राइब कर लो, आज से खेल शुरू होगा।